फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V30 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब हम कॉल पे बात करते हैं तो आवाज़ जो है नहीं जाती है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फोन का सेटिंग का पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में माइक्रोफोन आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे माइक्रोफोन का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपको जो है इस वाले पेज में ना नीचे आना है। यहाँ पर आपको जो है ना ये जो नॉट अलाउड की कैटेगरी है, इसके नीचे जो जितने भी ऐप्स हैं, इन सभी की जो माइक्रोफोन की परमिशन है उन्हें आपको अलाउ करना है, ठीक है। कैसे करेंगे, देखिए मैं एक ऐप के यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए इसके अंदर ये डोंट अलाउ पे टिक मार्क लगा हुआ है, तो आपको इसे अलाउ के सामने वाले ऑप्शन पे यानी सर्कल पे टिक मार्क लगाना है, ऐसे, ठीक है ना। इसी तरीके से बाकी सभी जो नीचे की साइड में ऐप्स है ना, इन सभी को भी परमिशन अलाउ कर देनी है माइक्रोफोन की, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है ना, नीचे वाला माइक्रोफोन होता है छोटा सा, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना होता है। क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण आवाज सामने वाले को नहीं जाती है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन का जो डेटा है ना, उसका बैकअप ले लीजिए। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।